नमस्कार, सुरेश पाली राजस्थान मौसम में आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत स्वागत है। आज 1 जुलाई 2024 का समय है और हम ये पूर्वानुमान जारी कर रहे हैं सुबह 8:30 बजे। अब बात करते हैं आज राजस्थान का मौसम कैसा रहेगा, राजस्थान के किन जिलों में बारिश में कमी आने वाली है और किन जिलों में आज भी बारिश की कुछ संभावना खंड बारिश के रूप में बनी हुई है, उन जिलों की बात करते हैं। और आने वाले दिनों में जुलाई के पहले सप्ताह में राजस्थान का मौसम कैसा रहेगा, क्या जुलाई के पहले सप्ताह में राजस्थान में बारिश होने वाली है या नहीं होने वाली है, किस प्रकार का मौसम रहेगा, उसके बारे में भी अपडेट इस वीडियो के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास करेंगे। अब बात करते हैं मानसून की। तो दक्षिण पश्चिम मानसून का लगभग एक महीना बीत गया है। 1 जून के आसपास दक्षिण पश्चिम मानसून केरल के आसपास पहुंचता है। उसके बाद में मानसून धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ दक्षिण भारत के राज्यों से धीरे धीरे उत्तर मध्य भारत की ओर आगे बढ़ता है और उधर बंगाल की खाड़ी से जो मानसून की शाखा आती है, पूर्वी मानसून की शाखा, वो शाखा पूर्वोत्तर भारत के राज्यों को कवर करते हुए धीरे धीरे पूर्वी भारत, फिर मध्य भारत के कुछ भाग और उत्तर भारत पर पहुंचती है। तो लगभग मानसून ने भारत के कई राज्यों को कवर कर लिया है। अब सिर्फ आपके कुछ पंजाब के इलाके, कुछ हरियाणा के ज़िले और कुछ अपने राजस्थान के जो है उत्तर पश्चिम के कुछ ज़िले बाकी है, मात्र काफ़ी कम क्षेत्र बाकी है। जैसे कुछ जैसलमेर का इलाका, कुछ बीकानेर और फलोदी के ये पश्चिमी इलाके कुछ बाकी है, कुछ एक इलाके, और अनूपगढ़, गंगानगर, हनुमानगढ़ शुरू, इन जिलों में मानसून का अभी प्रवेश होना है, यानी कि इन जिलों के इलाके अभी बाकी है। बाकी राजस्थान के सभी जिलों में, सभी गांवों में मानसून पहुंच गया है। सभी जगह एक बार बारिश हो चुकी है और कुछ जिलों में अभी भी बारिश में कमी है, यानी कि बारिश तो हुई है लेकिन कुछ ऐसे क्षेत्र बाकी रह गए हैं जहाँ पे बूंदाबांदी हुई है, जहाँ पे किसान भाइयों को बारिश का अभी भी इंतज़ार है, उनकी फसलों की जो बुवाई नहीं हो पाई है। जैसे कुछ जालोर के इलाके बाकी है, लेकिन कल शाम को कुछ जालोर में भी बारिश हुई है। या आपके कुछ जालोर के मध्य इलाके हैं, इन इलाकों में जो है जसवंतपुरा, कुछ सांचौर के इक्का दुक्का जगह, कुछ जालोर के क्षेत्रों में बारिश दर्ज हुई है। तो यहाँ पे भी किसानों के लिए अच्छी बात है। और बाड़मेर में जो है ज़्यादा चिंता का विषय है, खासकर ये बाड़मेर के क्षेत्र और कुछ बालोतरा, यहाँ पे जो किसान भाइयों के ऐसे बारिश तो हुई है लेकिन कुछ क्षेत्र ऐसे बसे हैं, सौटन, बायतू के कुछ इलाके, कुछ सीव के इलाके, कुछ इधर धोरीमना, ये गडरा रोड, और इधर आपके बाकासर के आसपास के जो क्षेत्र है, सैडवा से भी हमारे किसान भाइयों के काफ़ी मैसेज आते हैं कि हमारे बारिश नहीं है। तो ये मात्र जो इलाका है कुछ कुछ बाड़मेर का, जहाँ पे बारिश में अभी भी कमी है। तो इन किसान भाइयों के लिए राहत की खबर ये है कि आने वाले दिनों में हमें जो है एक उम्मीद दिखाई दे रही है और संभावना बढ़ती हुई नज़र आ रही है कि आने वाले दिनों में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो है उत्तर प्रदेश के ऊपर बनेगा। यह आपके बन जाएगा अभी अगले 24 से 48 घंटों में बन जाएगा उत्तर प्रदेश के ऊपर, क्योंकि वहाँ पे मानसून की ट्रफ रेखा बनी हुई है। तो बारिश की गतिविधियाँ उन जिलों में जो है ज़्यादा बढ़ेगी, उन राज्यों में पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, ये जम्मू कश्मीर के कुछ भाग, उत्तराखंड, हिमाचल, इन भागों में, और दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, कुछ मध्य प्रदेश, कुछ ये अपने झारखंड है, इन इलाकों में बारिश की गतिविधियाँ बढ़ेगी। साथ ही अपने पूर्वोत्तर के राज्य असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, वहाँ पे जो है बाढ़ जैसे हालत बन सकते हैं अगले कुछ दिनों में बहुत जल्द, क्योंकि वहाँ पे मानसून का सबसे ज़्यादा जोर रहेगा। इधर बंगाल की खाड़ी से सीधी हवाएं जो है पूर्वोत्तर राज्यों को प्रभावित कर रही है, वहाँ पे नमी बढ़ रही है भारी मात्रा में, तो भारी वर्षा होगी, बाढ़ जैसे हालत बन जाएंगे। वैसे पहले से ही वहाँ पे बाढ़ आई हुई है, चक्रवाती तूफान जो आया था उसकी वजह से अभी तक हालत नहीं सुधरे हैं और मानसून की भी बारिश वहाँ पे हो रही है। तो कुल मिलाकर अब देश के अलग अलग राज्यों में जो है जल भराव जैसी स्थिति होगी, क्योंकि ये मानसूनी ट्रफ जो है हिमालय के नज़दीक उत्तर पूर्वी भारत की तरफ खिसक गई है। तो इसी के चलते आपको बता दिया जाए कि उत्तर प्रदेश के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने वाला है अगले 24 से 48 घंटों के अंदर, और वह साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो है ट्रफ रेखा के साथ में रहेगा। और वह साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो है
अपने राजस्थान की तरफ आने की संभावना है। अपने उत्तरी पूर्वी राजस्थान जयपुर इसके आसपास जो है प्रभाव डालेगा। ये आपके 4 जुलाई के आसपास जो है जयपुर इसके आसपास कुछ बूंदी कोटा बारा कुछ मध्य राजस्थान तक जो है बारिश की गतिविधियां एक बार फिर वापस जोर पकड़ना शुरू करेगी 4 जुलाई के आसपास, क्योंकि चक्रवाती जो सिस्टम है इसका असर देखने को मिलेगा। साथ ही अपने बीकानेर, अनूपगढ़, खाजूवाला, पुंगल तहसील के आसपास भी किसान भाई मैसेज करते रहते हैं, तो वहाँ पे भी बारिश की गतिविधियाँ देखी जाएगी 4-5 जुलाई के आसपास। गंगानगर, हनुमानगढ़, सुरू, झुंझुनू यहाँ पे भी अच्छी खासी बारिश की उम्मीद है। आपको चिंता की ज़रूरत नहीं है। गंगानगर, हनुमानगढ़, श्री गंगानगर ये जो इलाका है बीकानेर के, तो कुल मिलाकर आपके 4 और 5 जुलाई के आसपास ये बारिश की गतिविधियाँ 4 जुलाई को उत्तर मध्य पूर्वी राजस्थान में बारिश की गतिविधियाँ शुरू होगी। फिर ये 5 जुलाई के आसपास जो है अपने पश्चिमी राजस्थान में भी पहुंच जाएगी। वैसे तो 4 जुलाई से असर देखना शुरू हो जाएगा, लेकिन कुल मिलाकर हम ये बात आपको बता रहे हैं कि 4 और 5 जुलाई को जोधपुर पाली संभाग में भी बारिश की गतिविधियों में धीरे धीरे बढ़ोतरी हो जाएगी, क्योंकि ये साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो है इसका असर जो है 4 और 5 जुलाई के आसपास एक बार फिर जो है बारिश के रूप में अपने पश्चिमी राजस्थान में देखने को मिलेगा। इस तरह की संभावना आने वाले दिनों में जल्द बन रही है। तो जिन किसान भाइयों के बुवाई नहीं हुई है, तो हम भगवान से यही प्रार्थना कर रहे हैं कि 4 और 5 जुलाई को जो सिस्टम उत्तर भारत पर आ रहा है, ये उत्तरी राजस्थान, उत्तर पूर्वी राजस्थान से के आसपास आएगा, तो उसके प्रभाव से इधर बाड़मेर, बालोतरा, कुछ जैसलमेर, फलोदी, जोधपुर, जालोर, सिरोही, पाली यहाँ पे भी जो है अच्छी खासी बारिश हो, और जो खासकर बाड़मेर के जो किसान भाई है उनके भी अच्छी खासी बारिश हो, और वहाँ पे जो है फसलों की बुवाई हो जाए, ये हम उम्मीद कर रहे हैं। और यहाँ पे संभावना प्रबल होती जा रही है। जैसे जैसे दिन नज़दीक आ रहे हैं वैसे वैसे संभावना जो है अच्छी खासी बन रही है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं कि 5 जुलाई के आसपास आपके इलाकों में अच्छी बारिश हो जाए। अब बात करते हैं आज कैसा रहेगा राजस्थान का मौसम। आज 1 जुलाई 2024, जैसा हमने पिछले 22 जो है 20 से 22 जून के आसपास पूर्वानुमान दिया था कि आने वाले समय में जून का जो सप्ताह है, इस सप्ताह में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। तो बारिश की गतिविधियां कई राजस्थान के इलाकों में देखने को मिली है। अब 30 जून से बारिश का दौर एक बार समाप्त हो गया है। अब आज 1 जुलाई 2024 का समय है। अब जो आपके आज कैसा रहेगा मौसम, किन जिलों में अभी भी बारिश की संभावना है, तो आपके अभी सुबह से झुंझुनू, सीकर, नीम का थाना, कोटपुतली, बरोड, डिडवाना, कुछामन के कुछ इलाके, कुछ नागौर के इक्का दुक्का जगह, दुद्दू, अजमेर के कुछ इलाके, यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल सकती है। आज दिन भर में हल्की खंड बारिश की संभावना है। इधर अलवर के कुछ इलाके, डीग, भरतपुर, धौलपुर, गंगापुर सिटी, करौली, धौलपुर, सवाई माधोपुर, टोंक, दौसा, इन जिलों में भी जो है बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। और यहाँ पे तो बारिश का दौर जारी रहेगा। जयपुर, दुद्दू, टोंक, सवाई माधोपुर, कुछ बूंदी, कोटा, बारा, यहाँ पे जो है बारिश रुक रुक कर बारिश की गतिविधियां अगले 4-5 दिन तक होती रहेगी। और जो 4 तारीख को जो सिस्टम आ रहा है 4 जुलाई को, उसके असर से भारी वर्षा की चेतावनी दी जाती है जयपुर इसके आसपास के तमाम जिलों में 4 जुलाई से। अब बात करते हैं इधर सिरोही, कुछ पाली के अरावली रेंज, यहाँ पे जो है इक्का दुक्का या कुछ जगह आज भी बारिश की संभावना बनी हुई है। उधर उदयपुर, राजसमंद, भीलवाड़ा, शाहपुरा, केकड़ी, बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, सलूमपुर, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, यहाँ पे भी बारिश की संभावना बनी हुई है, हल्की से मध्यम, तो कुछ जगह तेज बारिश की संभावना यहाँ पे भी बनी हुई है। खासकर डूंगरपुर, प्रतापगढ़, सलूमपुर, बांसवाड़ा, कोटा, बारा, झालावाड़, यहाँ पे जो है अच्छी खासी बारिश भी आज हो सकती है। और पश्चिमी राजस्थान में आपके जो है मध्यम कुछ तेज़ हवा चलने की संभावना बनी हुई है। यहाँ पे हल्की से मध्यम कुछ तेज़ हवा चल सकती है। इधर बीकानेर, अनूपगढ़, जैसलमेर, फलोदी, जोधपुर, बालोतरा, कुछ पाली, जालोर, सांचौर, बाड़मेर, दोरीमन्ना, छोटन, गडरा रोड, सिणधरी, बायतू, सीब, इन इलाकों में जो है हवाएं चल सकती है। साथ ही जैसलमेर के पोखरण, रामदेवड़ा, इसके आसपास के क्षेत्रों में जो है दक्षिण पश्चिम दिशा से हवाएं चलेगी और मौसम ज़्यादातर शुष्क हो सकता है दोपहर के आसपास से लेकर शाम के बीच में। और अगर कुछ विशेष बदलाव होता है कि दोपहर के बाद या शाम को कुछ बारिश की गतिविधियां बाड़मेर या जालोर
जोधपुर इसके आसपास बढ़ती है तो हम आपको एक अलग से पोस्ट के माध्यम से अपडेट जारी कर देंगे। लेकिन फिलहाल हम वेस्ट इलाके में जो है बारिश की कोई खास उम्मीद हमें नज़र नहीं आ रही है। अब बारिश की गतिविधियाँ यहाँ पे कम होती जाएगी, चाहे जालोर के इलाके सांचौर के हो सकता है इक्का दुक्का या कुछ जगह संभावना बन सकती है, बाकी कोई ज़्यादा या भारी वर्षा की संभावना हमें नज़र नहीं आ रही है। और अरब सागर के बादलों का आवागमन जो है देखने को मिलता रहेगा यहाँ पे कई कई। दूसरी बात है, गुजरात के ऊपर अभी भी एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो है कमज़ोर रूप में बना हुआ है। ये अब अरब सागर से धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ गुजरात के मध्य भागों में पहुंच गया है। इस कारण गुजरात के इलाकों के लिए, गुजरात निवासियों के लिए अगले 2 दिन जो है भारी बारिश की संभावना है। गुजरात के कई इलाकों में जो है कई कई हल्की से मध्यम तो कुछ जगह भारी वर्षा देखने को मिल सकती है। भारी खंड बारिश की कई जिलों में संभावना है, जिसमें नदी नाले भी आने की पूरी पूरी संभावना गुजरात में बनी हुई है। चाहे मध्य भाग हो, उत्तरी गुजरात हो, पूर्वी गुजरात, यहाँ पे कुछ संभावना है, क्योंकि एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो है बना हुआ था अरब सागर में, वह अब गुजरात के ऊपर पहुँच गया है। तो उसी की वजह से ये बारिश अपने राजस्थान के जो है इधर डूंगरपुर, प्रतापगढ़, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा संभाग के आसपास आज देखने को मिलेगी। और पाली, सिरोही के इक्का दुक्का जगह या कुछ जगह बारिश हो सकती है, ऐसी संभावना है। धन्यवाद। जय हिंद।